بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب حاجی عمر فاروق صاحب جناب تنولی صاحب میرے مسلم لیگ نون کے بزرگوں بھائیوں نوجوانوں ایم ایس ایف اور یوتھ ونگ کے نوجوانوں اور میری بہنیں اور بیٹیاں جو تشریف لائی ہیں آپ سب کو السلام علیکم. آج ہم ٹیکسلا میں ایک ورکر کنونشن کے لیے آئے تھے. یہ آپ حضرات کی نواز شریف سے محبت ہے کہ یہ کنونشن کیا اتنے بڑے تو جلسے عمران خان آج کبھی نہیں کر سکتا. یہ آج مجھے عمران خان باہر نکل کے جلسہ کر کے دکھا دے. وہ زمانے چلے گئے کہ جب تم کنٹینر پر کھڑے ہوتے تھے. آج پی ٹی آئی کا وزیر پی ٹی آئی کا ایم این اے عوام میں جانے کے قابل نہیں ہے. مجھے ہاتھ اٹھا کر بتائیں آپ سارے مشکل میں ہیں. آج مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, یہ عمران خان کے تحفے ہیں. یہ عمران خان کے تحفے ہیں. تو اپنی زبان بولنے ہو نا. اے عمران خان وزیراعظم بنیا تے میں ٹی وی پر انہیں پوچھیا کہ آخنے جی عمران خان آخنا کہ خزانہ خالی آ. میں آخیا خزانہ خالی نہیں ہے, اس نے دماغ خالی آ. اور ایک گل ان ثابت ہوئی گئی کہ 10 مہینے وچ دشمن بھی ملک کی تباہ نہیں کری سکنے. جو عمران خان نے پاکستان کا حال 10 مہینے میں کیا ہے یہ پاکستان کا بدترین دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا. آج سیاست کیا ہے؟ آج سیاست یہ ہے کہ عوام کے مسائل بھی کسی کو پرواہ نہیں ہے. آج 2 میٹنگیں عمران خان نے کی ہیں, 2 میٹنگ. ایک میں فیصلہ ہوا کہ 8 بجے مریم نواز کا جو ٹی وی پر انٹرویو ہے وہ ہم نے نہیں چلنے دینا. یہ اس ملک کا وزیراعظم ہے. جس ملک میں مہنگائی کا حالت دیکھ لیں, معیشت کی حالت دیکھ لیں, ملک کا وزیراعظم آج ایک خاتون کے الفاظ سے ڈرتا ہے. اس کے الفاظ ٹی وی پر نہیں آ سکتے, اتنی تکلیف عمران خان کو ہے. آج تک پاکستان میں اتنا بزدل, اتنا بے غیرت وزیراعظم نہیں آیا. تم میں ہمت ہے تو سامنے آؤ, مقابلہ کرو. بات کرنی ہے اسمبلی میں آ کے بات کرو. تم جلسے روکتے ہو, تم ٹی وی کے انٹرویو روکتے ہو. کابینہ بحث کرتی ہے جی کہ جو آدمی عدالت سے جس کو سزا ہو وہ ٹی وی پر بات نہیں کر سکتا. آئین پڑا ہے, اس کابینہ نے آئین میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جس کابینہ کو آئین کا نہیں پتا. اور پھر دوسری میٹنگ آج ہمارے وزیراعظم نے کی, 8-10 وزیر ساتھ بٹھائے ہوئے, کہ سینٹ میں ہم نے شکست دینی ہے اپوزیشن کو. یار آپ کے بندے جو ہیں وہ گنے ہوئے ہیں, جو اپوزیشن کے بندے ہیں وہ گنے ہوئے ہیں, تو آپ کیسے شکست دیں گے؟ آپ 15 سینیٹر خرید کر
आप अपोजिशन को शिकस्त देंगे? ये मुल्क का वज़ीर आज़म, ये कोई मामूली बात नहीं है। जिस मुल्क में महंगाई का ये आलम हो, वज़ीर आज़म 4 घंटे की मीटिंग करता है, टीवी पर दिखाता है, और उसमें बात क्या हो रही है कि किस तरह हम सेनेटर खरीदें और अपोजिशन की तहरीक पास ना होने दें। ये आज सियासत की हालत है। आज मुल्क में क्या हो रहा है ये किसी को परवाह नहीं है। नवाज शरीफ को, वो तो जेल में है, लेकिन आज जो बात इमरान खान करता है वो नवाज शरीफ की करता है। यार तुम अपनी भी को बात करो, लोगों को बताओ कि मसाइल कैसे हल करोगे, मुल्क कैसे चलेगा, ये सियासत कितनी देर चलेगी। और अब तो आपने जो नवाज शरीफ को जेल में डाला उसकी हकीकत भी सामने आ गई है। जज खुद कहता है कि मुझ पर दबाव डाला गया, मुझे ब्लैकमेल किया गया, मुझसे ये जजमेंट लिखवाई गई। जिस मुल्क में इंसाफ ना रहे वो मुल्क नहीं चल सकता, ये तारीख बताती है, खुलफाए राशिदीन का वक्त बताता है, एक लंबी तारीख है दुनिया में। जिस मुल्क में मुनसिफ का कलम खरीद लिया गया, दबा दिया गया, वो मुल्क तरक्की नहीं करते, वो मुल्क आगे नहीं चलते। ये बात इमरान खान को भी कोई बता दे कि आज नवाज शरीफ के फैसले की, हमारी इन अदालतों की हकीकत अवाम के सामने आ चुकी है। कोई शख्स नहीं मानता, हर शख्स ने टेप देखी है, सब ने सुना है कि जो मुनसिफ है वो क्या कह रहा है। और ये वो मुनसिफ है जिसने इस मुल्क के 3 दफा वज़ीर आज़म को सजा दी। वो कह रहा है कि मुझसे बड़ा जुल्म हुआ, जमीर मलामत करता है, मैं दबाव में था। तो ये सियासत ज्यादा देर कायम नहीं रहती, ये सियासत खत्म हो चुकी है। आज 5 दिन हो गए हैं नवाज शरीफ गैर कानूनी तौर पर जेल में है। अगर हमारी अदलिया में कोई जान है, इस हुकूमत में कोई ईमान की रत्ती है, तो सुबह होने से पहले नवाज शरीफ को रिहा कर दे, फिर मुकदमा लड़ ले। मुकदमों से हम नहीं घबराते, मुकदमों से हम नहीं घबराते। इतने 11 वजीर आखने, 11 वजीर, मैं गिनी दे ना ना मैं गिनना चाहना, 11 वजीर आखने के शायद अबासी की अंदर कर सा। शेम इरा तुसा आखिर की जरूरत ही अंदर करो ना, तुसा हिम्मत थी तो गैरत थी तो अंदर करो। ये जेल असा बहुत देखे, जेल में तो इमरान खान और उसके टोले को होना चाहिए, जो जजों को खरीदते हैं, जो इंसाफ पर डाका डालते हैं, जो अवाम पर टैक्स लगाते हैं, जिन्होंने महंगाई की है, जिन्होंने बेरोजगारी की है, जेल में तो इन लोगों को होना चाहिए। हम फिर भी हाजिर हैं। मैं हमेशा कहता हूं इल्जाम लगाओ, हम पे इल्जाम लगाओ। मैं वज़ीर आज़म साहब 46 वजीर थे, हम पे कोई इल्जाम लगा लो। यहां खुद हालत यह है कि महकमा सेहत का वजीर 3 अरब रुपया खाकर मुल्क से भाग गया, उसको कोई पूछने वाला नहीं है। दवाइयां महंगी हुई हैं या नहीं हुई, मुझे बताए जरा, दवाइयां महंगी हुई हैं? ये इमरान खान का तोहफा है, ये वो वजीर जो इसी पिंडी के इलाके का रहने वाला 3 अरब रुपया खाकर मफरूर है, उससे कोई पूछने वाला नहीं है। ये महंगाई वैसे नहीं होती, नवाज शरीफ के दौर में महंगाई क्यों नहीं थी? 5 साल में कोई महंगाई नहीं थी, आज 10 महीने में महंगाई का सैलाब आ गया। ये वो चीजें हैं जिनको हमने रोकना है।
हम आपकी लीडरशिप लड़ रही है। नवाज शरीफ आराम की जिंदगी गुजार सकता था, लेकिन उसने कहा नहीं, मैं मुकाबला करूंगा इस बुराई का, मैं मुकाबला करूंगा इस खराबी का, मैं मुकाबला करूंगा इस इमरान खान का। बेशक जेल में डाल दो, बेशक फैसले करवा लो, क्योंकि इन सबसे बड़ी भी एक जात है, वो देखती है, वो जात उसके आप घबराएं उस अजाब से जो आप पर आएगा। झूठ बोलने से मुल्क नहीं चलते, तोमते लगाने से नहीं चलते, गालियां देने से नहीं चलते, काम करने से चलते हैं। तो आज इमरान खान तुम सुन लो, अवाम के मसाइल इतने बढ़ चुके हैं कि वो वक्त दूर नहीं कि ये अवाम तुम्हें उठाकर इन महलों से बाहर मारेंगे। मुझे ये वक्त आएगा, हमें बाहर निकलना पड़ेगा, बाहर निकलना पड़ेगा। तो मुझे ये ऐद करें, हाथ उठाकर बताएं, इंशाल्लाह हम निकलेंगे। आप हजरात का बहुत शुक्रिया। मैं मलिक इमरान साहब का, हाजी उमर फारूक साहब का, तमाम मेरे भाई जो पिंडी से यहाँ से आए उनका मशकूर हूँ। आखिर में नारा लगाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद।